Hi everyone, welcome to Rest to IT. So my dear friends, today I'm here to discuss 5 supermost sample pattern problems for your forthcoming GE Advanced exams from the chapter. So this is determined. So you can expect also 5 most important questions from the chapter's determinants for your GE Advanced exams. So my dear friends, this type of conceptual questions you can get, and this is my Rankr Mathematics series contains 250 video lectures, and each video lectures consist of 5 questions. Out of 5 questions, some of them from past GE Advanced and some were very good conceptual questions. So my dear friends, if you want to crack GE Advanced exams with a great confidence, you have to solve these type of problems properly, then you can change your destiny, my dear friends. So if you want to crack really GE Advanced exams, तो आपको तो मेहनत तो करना पड़ेगा. सो माय डियर फ्रेंड्स, अब मेरे साथ मेहनत कीजिए, इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए. सो दिस इज ए इज इक्वल टू मैट्रिक्स ऑफ 1 टेन एक्स माइनस टेन एक्स 1 एंड लेट अस डिफाइन ए फंक्शन एफ एक्स क्लियर वेयर. सो दिस इज क्लियर एफ एक्स इक्वल टू डिटरमिनेंट ऑफ, जब ऐसा होगा. सो दिस इज डिटरमिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज एंड डिटरमिनेंट ऑफ, सो दिस ठीक है क्लियर. सो दैट इज ए ट्रांसपोज का मतलब क्या है ना. सो दिस इज हियर ए ट्रांसपोज मीन्स क्या. सो डिटरमिनेंट ऑफ 1 माइनस टेन एक्स एंड सो दिस इज टेन एक्स 1 एंड हियर ये जो डिटरमिनेंट ऑफ ई का पावर माइनस 1, सो दैट इज 1 बाय डिटरमिनेंट ऑफ ई है. तो ये क्या होगा. सो दिस इज सो ये तो डिटरमिनेंट ऑफ ई का, सो ये क्या होगा देखो 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स एंड सो दिस इज 1 दिस इज ऑल्सो 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स सो दैट इज इक्वल टू 1 है. क्लियर. सो माय डियर फ्रेंड्स, एल पे जो एफ एक्स है सो दैट इज इक्वल टू 1 है. देन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कैन नॉट बी द वैल्यू ऑफ दिस. ठीक है, जब एफ एक्स इक्वल टू 1 है सो एफ स्क्वायर एक्स भी क्या होगा. सो दैट इज 1 है. सो दिस वंस 1 this one's b1 हो सकता है, this one's b1, so but it will not provide you like this n fx है. clear. then which of the following cannot be the value of this. so my dear friends, this one's cannot be the value of clear. so these compositions functions. ठीक है. now dk is the k by k matrix with zeros in the main diagonal. clear. जो diagonal elements है, so that is this 0 0. clear. unity as the element of first row and fx f of k eighth column and k for all other entries if fx equal to so like this x minus fractional part of x clear where this is fractional part functions in the value of d2 and plus so this is d3 here clear. so determinant of d2 so any pe d2 kya hoga na. so this is a 0 hai, this is 1 and x ka jagah pe jab 2 rakhoge so what will get. ठीक है क्लियर. सो दैट इज 2 है एंड सो दिस इज 0 सो दैट इज इक्वल टू इज व्हाट माइनस 2 है एंड सो दिस इज d3 डिटरमिनेंट ऑफ d3 ये क्या होगा, ये तो 0 है. ठीक है क्लियर. यहीं पे क्या बोल रहा है देखो, सो मेन डायगोनल तो 0 है, यूनिटी एज द एलिमेंट ऑफ फर्स्ट रो एंड इफ k कॉलम एंड k फॉर ऑल अदर एंट्रीज है. ठीक है क्लियर. सो दिस इज व्हाट ए क्या होगा देखो, सो दैट इज इक्वल टू सो दिस इज 3 दिस इज 1 ठीक है एंड सो दिस इज 3 दिस इज सो दिस इज 3 सो दिस इज व्हाट 3 एंड दिस इज 0 है. ठीक है. सो माय डियर फ्रेंड्स, ए कितना हो रहा है देखो, सो 3 इनटू सो दिस इज 27 ठीक है एंड सो दिस इज so this is 27 plus 9 so that is 36. अभी ए दोनों का सम क्या होगा. so this is d2 plus this is d3 so that is minus this so that is equal to 34 है. so my dear friends clear, जो इसका जो आंसर है so that is 34 है. क्लियर. तो इस टाइप का कंसेप्चुअल क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं, आपको पहले समझना है फिर उसको अच्छे ढंग से प्रैक्टिस करना. प्रैक्टिस टिल यू परफेक्ट, तब तक प्रैक्टिस करते रहना जब तक आप परफेक्ट नहीं बन जाए.
Now we'll discuss two more very good conceptual questions. So my dear friends, step by questions you can get at your exam. So this is A is equal to this. Then determinant of A क्या होगा देखो. So determinant of A का मतलब है 1 sin theta 1 minus sin theta 1 sin theta minus 1 minus sin theta. So this is 1 है. A determinant of A है. So that is what? Now 1 plus sin square theta. And so this is minus sin theta, and देखो minus sin theta plus sin theta, and so this is sin square theta plus 1, ठीक है? Clear? So this is equal to ये क्या है? ये तो cancel हो गया. So that is what? Twice of 1 plus sin square theta, ठीक है? Clear? So this is A पे क्या है देखो determinant of A, so that is 0, A तो possible नहीं है. अभी determinant of A क्या होगा, so this is square 0 से 2 pi है, तो sin square theta का जो value है, clear, so 0 से 2 pi का बीच में, ठीक है, तो ये कहां तक जा सकता है, देखो, यहीं पे determinant of A, so this is A क्या होगा, so that is इसका जो maximum value है, ठीक है, देखो इसका मिनिमम वैल्यू क्या है, मिनिमम वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट ऑफ ए, सो दैट सॉरी डिटरमिनेंट ऑफ ए दैट इज इक्वल टू इज व्हाट, मिनिमम वैल्यू ए इसका मिनिमम वैल्यू तो 0 है, सो दैट इज 2 है, एंड मैक्सिमम वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट ऑफ ए इसका मैक्सिमम वैल्यू तो 1 है, 1 plus 1 2, सो दैट इज 4 है. सो माय डियर फ्रेंड्स, सो दिस इज डिटरमिनेंट ऑफ ए बिलोंग्स टू 2 से 4 है. So this one is the right options. ठीक है? Now this question. That is equal to this 3 by 3 matrix. B says that Aij equal to 3. जब I equal to j है. Clear? So this is. एक बार देखो. A matrix ऐसा बोल रहा है. 3 0 0 0 3 0 0 0 3. So that means is what? Now determinant of A. So that is equal to 27 है. ए पूछ रहा है अभी ये जो फ्रैक्शनल पार्ट है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ इसका क्या मतलब है डिटरमिनेंट ऑफ एडजॉइंट ऑफ ठीक है सो दिस इज एडजॉइंट ऑफ ए ठीक है क्लियर सो दिस इस तो पूछ रहा है ठीक है सो दैट इज इक्वल टू इस व्हाट इसका मतलब क्या है नाउ डिटरमिनेंट ऑफ ए इक्वल टू द पार्ट दिस इसका मतलब सो लाइक दिस सो दैट इज इक्वल टू इस व्हाट दैट इज इक्वल टू 27 इन का वैल्यू तो 3 है 3 बाय 3 मैट्रिक्स 3 माइनस 1 सो दैट इज इस व्हाट सो दैट इज 4 है ठीक है अभी तुम्हें क्या फाइंड करना है सो दिस इंप्लाइज दैट 27 का पावर सो दिस इज बाय 5 है सो दैट इज इक्वल टू 3 का पावर सो दिस इज 3 का पावर 12 बाय 5 है ठीक है अभी फ्रैक्शनल पार्ट क्या होगा देखो इसका जो क्लियर फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ दिस दिस अब 3 का जो पीरियड है सो दैट इज 4 है क्लियर सो दैट मींस क्या तो इसका जो पीरियड है क्या होगा 3 टू द पावर 12 का भी पीरियड 4 है ठीक है क्लियर सो देखो यहीं पे क्या है 3 का पावर 1 दैट इज 3 है 3 का पावर 2 ये मैं यूनिट डिजिट को लिख रहा हूं दिस इज 7 है सॉरी दिस इज 9 है एंड 3 का पावर 3 सो दिस इज 7 है एंड सो दिस इज 3 का पावर 4 सो दैट इज 1 है सो पीरियड ऑफ 3 सो दैट इज व्हाट 4 है कितना 3 टू द पावर 5 फिर क्या होगा 3 टू द पावर 5 243 है क्लियर सो फिर ये रिपीट होगा सो दैट मींस क्या 3 टू द पावर 12 क्या है सो दैट इज उसका तो यूनिट डिजिट 1 होगा सो माय डियर फ्रेंड्स तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट 5 फ्रैक्शनल नंबर कौन सा होगा सो दैट इज 1 बाय 5 है सो माय डियर फ्रेंड्स सो दिस वन इज द राइट ऑप्शंस क्लियर सो आपको समझना है इस टाइप का क्वेश्चंस को आपको समझने का कोशिश करना फिर इसको अच्छे ढंग से प्रैक्टिस करना तब तक प्रैक्टिस करते रहना जब तक आप परफेक्ट नहीं बन जा रहे हो प्रैक्टिस टिल यू परफेक्ट प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट इफ यू प्रैक्टिस दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स प्रॉपरली सो माय डियर फ्रेंड्स यू कैन चेंज योर डेस्टिनी Now we'll discuss this question. Say 2016 में पूछा था the total number of clear distinct real roots of this. इसका मतलब है total number of distinct x belongs to R. So that means क्या distinct solutions
of this determinant. So this is equal to, you can write, so this is, like when he said, so this is x cube, this is 1, 2, 3, this is 1, 4, 9, and so this is what? This is 1, 1, 1. It's for sum up to little. And so this is x to the power 6, 1, 2, 3, so this is 1, 4, 9, and so this is 1, 8, 27. So that is equal to 10. ठीक है, अभी इसके बाद इसको ये भी कर सकते हो, छोटा भी कर सकते हो और ऐसा. सो दिस इज 1112 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट कर दो, सो दैट इज 03 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट करो, 2 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट करो, सो दैट इज 2 है, 3 से मल्टीप्लाई करके 6, सो दिस इज 2 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट, 3 से मल्टीप्लाई करके, सो दिस. ठीक है, एंड सो दिस इज 6 टू द पावर दिस. ये क्या होगा, ये भी वैसे मेथड अप्लाई कर सकते हो, दिस इज 0, दिस इज 0, सो दिस इज 2 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट, सो दैट इज व्हाट, दिस इज 2, एंड 3 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट, सो दैट इज 1 है, सो दिस इज 9 है ना, सो दिस इज 6 है, एंड 2 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट, सो दिस इज 6, 3 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट, सो दैट इज 24 है. ठीक है, सो दैट इज 10. अभी इसका वैल्यू क्या होगा, देखो माइनस, ठीक है, माइनस 6 प्लस 6. ठीक है, सो दिस इज, देखो यहीं पे ये क्या था, 111 है ना, सो हम लोगों ने किया है, एक बार देखो 2 से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट दिस, 3 से मल्टीप्लाई करके, ठीक है, 2 1 माइनस 2 माइनस 1 1 माइनस 3, सो दिस इज माइनस 2 है, सो दैट इज इक्वल टू इज व्हाट, ये क्या होगा माइनस 4 प्लस 6, सो दैट इज 2x³. और ये क्या होगा, देखो सो दिस इज 48, एंड सो दिस इज माइनस 36, 48, सो दैट इज 12x² इक्वल टू 10 है, सो दैट इज व्हाट आई विल गेट, सो दिस इज x³ प्लस 6x⁵ माइनस 5 इक्वल टू 0. ठीक है, क्लियर, सो दिस इज 6x⁶ इक्वल टू 0, सो दैट मीन्स ये क्या होगा, देखो सो 6x⁶ प्लस x³ माइनस 5 इक्वल टू 0 है, सो दिस इज, इसको t कंसीडर कर लो, 6t² प्लस t माइनस 5 इक्वल टू 0, सो t इक्वल टू x³ है. अभी ये क्या होगा, देखो सो t का वैल्यू जाओ, ठीक है, माइनस 1 है, ये सेटिस्फाई कर रहा है, सो दिस इज 6t² t का वैल्यू, सो दिस इज 60 माइनस, ठीक है, 5t माइनस 5 इक्वल टू 0, सो दैट इज 60 कम ले लो, सो दिस इज 60, जब हम लोगे t प्लस 1 माइनस 5t प्लस 1, सो दैट इज इक्वल टू 0 है, सो t प्लस 1 इक्वल टू 0, बट सो दिस इज t इक्वल टू माइनस 1, एंड सो दिस इज 5/6. सो t का वैल्यू क्या है, देखो t का वैल्यू x³ है, सो दैट इज माइनस 1, एंड x³ इक्वल टू 5/6 है. ठीक है, सो दिस इज रियल सॉल्यूशन, से यहीं पे क्या है, देखो x का वैल्यू क्या होगा, माइनस 1 माइनस ओमेगा स्क्वायर एंड क्यूब रूट ऑफ 5/6 है. सो नंबर ऑफ रियल सॉल्यूशंस, रियल सॉल्यूशंस, सो दैट इज इक्वल टू 2 है, एक सॉल्यूशंस. सो माय डियर फ्रेंड्स, इसी टाइप का क्वेश्चन जी एडवांस एग्जाम में पूछा जाता है, तो यह तो सो आपको इसी टाइप का क्वेश्चन को अच्छे ढंग से समझकर प्रैक्टिस करना चाहिए. इफ़ यू वांट टू क्रैक जी एडवांस एग्जाम्स विद ग्रेट कॉन्फिडेंस, यू हैव टू फॉलो मी, फॉलो माई इंस्ट्रक्शंस, फॉलो माई चैनल एंड फॉलो दिस प्रॉब्लम्स प्रॉपरली. क्लियर, सो माई डियर फ्रेंड्स, दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स जब अच्छे ढंग से समझ कर प्रैक्टिस करोगे, सो माई डियर फ्रेंड्स, यू कैन चेंज योर डेस्टिनी, एवरीथिंग इज इन योर हैंड. इफ़ यू वॉन्ट टू चेंज योर फॉर्चून, चेंज योर डेस्टिनी, क्लियर, ट्राई टू सॉल्व सच टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स प्रॉपरली. सो माई डियर फ्रेंड्स, इफ़ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज शेयर दिस वीडियो टू ऑल ऑफ योर फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम एंड ट्विटर फ्रेंड्स, एज वेल एज ऑल सोशल मीडियाज अराउंड द वर्ल्ड. Don't forget to subscribe my channel S2IT. Thank you very much for watching my video. That's all my friends.